our esteemed and revered chief guest, Dr. Krishna Saraf, chairperson of the Leela Poonawalla Foundation, Padma Shri Mrs. Leela Poonawalla, guest of honor, Mr. Tej Saraf, founder trustee, Mr. Feroz Poonawalla, advisory board, trustees of the Leela Poonawalla Foundation, committee members, other distinguished guests, members of the press, Leela girls, Leela fellows, and to all the lovely families present here. Our foundation always does eco-friendly inauguration of the ceremonies. So, now may I invite the chief guest, the guest of honor, mom and dad, and Dr. Sangeeta Kale for watering of the potted plant. I also request Rhoda ma'am to join them. Please, ma'am. Good morning to one and all. I, Gayatri Krishna Sagar, Leela Fellow 2012 and Peace Ambassador 2016, extremely privileged to have been given this wonderful opportunity to introduce to you our chief guest for the Peace Ambassador Parents Day today, Dr. Krishna Saraf. Strong and determined, that is how one can describe Dr. Saraf. A dental surgeon by profession and a part of Samina Capital, a chief sponsor for a Peace Ambassador program. I may be too inexperienced girl to be talking about Dr. Saraf. I will try my level best to do justice. Though Dr. Saraf likes to be poetic and describe her life story to be fairly prosaic. For us, it is an inspiring story of hardworking professional and equally devoted wife and mother. Born in Kashmir and brought up in Mumbai or Bombay, as they used to call in those days. She completed her education in Mumbai. Wanting to excel in academics and serve the greater cause of humanity, Dr. Saraf was determined to become a doctor. After getting herself enrolled in the Government Dental College, she passed out as a dental surgeon in the year 1965. It was during her internship, the following year, that she got married. Taking over the marital and parental responsibilities, her career aspirations took a backseat. It wasn't until 1968 that Dr. Saraf decided to pursue her post-graduation and work simultaneously. After completing her PG in Bangalore, where her husband Mr. Saraf posted at the time. The year was 1972. When Dr. Saraf started her own practice in Delhi. 5 years into her practice, she relocated to Oman. Having lived in Oman for nearly 2 decades, it was here that Dr. Saraf's career reached new heights. With a stint at the government hospital, she resolved to bring her services to doorsteps of those in need. It was during her tenure at the government hospital that she traveled extensively. Not limiting herself, she was also actively involved in paradental staff so that they could tend to routine dental problems.
After successful stint at government hospital, Dr. Saraf started her own practice in Oman. After having spent 17 years in Oman, her family returned home in the year 1994. After dedicating her life to noble profession for serving people and traveling extensively, exploring various culture, Mrs. Saraf, along with her husband, Mr. Tej Saraf, has retired to a life of peace, spending half of their time in India and half in UK, where their son, Mr. Shirish Saraf, and his family resides. मला खात्री आहे की डॉक्टर कृष्णा सराफ यांच्या आगळ्यावेगळ्या कारकिर्दीबद्दल माहिती करून घ्यायची तुम्हाला सर्वांना उत्सुकता लागली असेल. मी डॉक्टर कृष्णा सराफ यांना विनंती करते की त्यांनी व्यासपीठावर येऊन त्यांचे मुलाचे शब्द दोन शब्द बोलावे. आय नाऊ रिक्वेस्ट डॉक्टर सराफ टू काइंडली ऍड्रेस द ऑडियन्स. मेरे बारे में तो इन्होंने बता दिया और अब मैं चाहती हूँ कि मैं लीला के बारे में थोड़ा बहुत बता दूँ. उनको तो कहा जाता है लीला माम. तो मैं भी मम लीला, डैडी फिरोज, ट्रस्टीज, मेरे दोस्तों एंड मेरी प्यारी इंडिया, मैं आप सबका वेलकम करती हूँ और मुझे आज बड़ी खुशी हो रही है आप सब सबके सामने खड़े होके कुछ बोलने की और आप सबकी अचीवमेंट जो आपने अचीव किया है, जो आपने प्राप्त किया है में, उसको रियलाइज करने की. मैं आप विटनेस तो हूँ. मैं जो आशा फाउंडेशन जो प्रोग्राम किया लंदन में और वहाँ की जो लड़कियों ने जब ग्रेजुएशन करी उन वो सब प्रोग्राम और उनकी ग्रेजुएशन को मैंने देखा. उनको मैंने पहले दिन भी देखा और 3 हफ्ते के बाद भी देखा. उनका जो ट्रांसफॉर्मेशन आया था उन्हें वो देखने लायक था. जब वो स्टेज पे आके खड़ी हुई ग्रेजुएशन के दिन पे मेरा दिल बराया खुशी से. मुझे इतनी खुशी हुई कि मैं आपको वो जाहिर नहीं कर सकती, कि मैं बता नहीं सकती, बयान नहीं कर सकती मुझे कितनी खुशी मिलती. क्योंकि उनका जो डेवलपमेंट हुआ था, टोटल डेवलपमेंट, उनका व्यक्तित्व ही चेंज हो गया था. वो उन्होंने हर चीज़ को महसूस किया था, फील किया था. वो कितना एनवायरनमेंट से इंसान सीख सकता है, कितना एटमोसफेयर से सीख सकता है, कितना एक दूसरे की कंपनी में बैठ के देख सकता है, ये सब उन्होंने इम्बाइब किया था. उन्हें उसको कहते लोग चूसना, उसको अपने सिस्टम में लेना, उसको किया था. वो वहाँ पे वो जो मिस्टर माफ थे, उन्होंने इनकी डेवलपमेंट में इतना कॉन्ट्रीब्यूशन किया, इस तरह से इनको ट्रेन किया कि मैं जब लड़कियाँ बोल रही थी वो एनवायरनमेंट के बारे में बोल रही थी, सेंसिटिविटी के बारे में बोल रही थी, उनको सोसाइटी में क्या बैक करना, सोसाइटी को क्या देना है वापस, उसके बारे में बोल रही थी. उनको कैसे लोगों के साथ टॉलरेंस, पेशेंस के साथ काम करना है, उसके साथ बारे में बात कर रही थी. तो ये सब देख के मुझे ऐसा सचमुच खुशी हुई कि उनका डेवलपमेंट ओवरऑल डेवलपमेंट, इट वॉज नॉट ओनली एजुकेशन ऑफ डिग्री, इट वॉज ओवरऑल डेवलपमेंट. और ऐसा डेवलपमेंट, उसको डेवलपमेंट कहते हैं, उसको मेरे हिसाब से उसको एजुकेशन कहते हैं. एजुकेशन खाली सर्टिफिकेट लाना नहीं होता है, एजुकेशन खाली डिग्री पास करना नहीं है. एजुकेशन है हम टोटलिटी में कैसे हैं, कैसे अपने आप को और लोगों के सामने पेश करते हैं, कैसे अपने आप को सोसाइटी में खड़ा रखते हैं, कितना हम सोसाइटी के बारे में सोचते हैं, कितना हम दूसरे इमोशन के बारे में सोचते हैं, वो सेंसिटिविटी लाना हो. अब हमारे मुल्क में बड़ा सवाल ये उठता है कि बड़ा सवाल ये उठता है, आप सुन नहीं सकते मेरा बात सुनाई देती है. मुझे लीला ने कहा है कि मुझे हिंदी में बात करनी चाहिए क्योंकि यहाँ पेरेंट्स मौजूद हैं और उनको कई पेरेंट्स को शायद इंग्लिश समझ में नहीं आती ठीक से. अब सुनाई देता है आपको. हाँ
हमारे समाज में, हमारी सोसाइटी में ये बड़ा सवाल है कि हम लड़कियों को पढ़ाएं कि नहीं पढ़ाएं, पर्टिकुलरली रूरल एरिया में। ये बड़ा सवाल तो है, इसको कैसे सॉल्व करना है वो किसी को पता नहीं कि 100% कैसे हम लड़कियों को एजुकेट कर सकते हैं, बट कोशिश जारी है। और इस सवाल अब ये भी एक्सेप्ट कर लिया है हमने कि हाँ, लड़कियों को पढ़ाना बहुत ज़रूरी है, लेकिन गाँव में जब हम रूरल एरिया में जाते हैं उनको ये चिंता रहती है कि हमारी लड़कियाँ जो पढ़ेंगी वो पढ़ लिख के कैसी घर गृहस्थी चलाएँ, उनको घर गृहस्थी का कैसे घर गृहस्थी चलाने का वो बिल्कुल उनसे छूट जाएगा कि घर में कैसे रहना है, हमारे कल्चर में कैसे उठना बैठना है, इसके उनकी आदत छूट जाए। लेकिन जो लीला फाउंडेशन जो एजुकेशन ले रहा है, जो कोशिश कर रहा है, उसमें ये उनको ओवरऑल डेवलपमेंट करवा के उनको उस सोसाइटी में वापस जाके उस सोसाइटी को वापस क्या देना है वो उसकी अवेयरनेस उन्हें करवाती है। इसलिए माँ बाप को मैं माँ बाप से भी रिक्वेस्ट करूँगी, इस चीज़ की फिक्र न करें, चिंता न करें कि लड़कियाँ अगर पढ़ेंगी तो चाहे वो हमारे फिर हमारे कल्चर में उनको फाउंडेशन जो काम कर रही है वो सराहनीय योग्य है। और लीला फाउंडेशन, लीला और फिरोज जब आपसे मिलते हैं तो वो आपको इस चीज में ड्रैग करते हैं, वो आपको खींचते हैं अपनी ओर, पर आपकी आप न चाहते हुए भी उनका साथ देने को तैयार हो जाते हैं। ये उनकी इतनी खूबियत है, जब भी इनको जो भी मिलता है, मैं इनको 5 मिनट के लिए मिली, दो मेरे दिमाग में भी हमेशा ये रहता था कि लड़कियों का एजुकेशन बहुत इम्पॉर्टेंट है, हमें इसके लिए कुछ ना कुछ करना चाहिए, लेकिन कभी भी अपनी घर तरफ या अपनी दुनिया से बाहर निकल के मैंने कुछ इसके लिए कुछ किया नहीं, कभी सोचा बहुत लेकिन किया नहीं। लेकिन लीला और फिरोज को मिलने के बाद उन्होंने मेरा ऐसा मुझे उत्सुक किया, इतना मुझे प्रोत्साहन दिया कि मैंने सोचा इसके लिए मुझे जरूर कुछ ना कुछ करना चाहिए। इसलिए जब पहली बार इस बार मीरा ने मुझे जस्ट ईमेल एक भेजा और कहा तुम आओगी, मैंने कहा आपको रिक्वेस्ट करने की जरूरत नहीं, बोलने की जरूरत है खान, और मैं सचमुच इसको इनके लिए मैं कुछ भी करने को तैयार। क्योंकि बेसिकली हम सब चाहते हैं कि हम ये नहीं कि औरत में दिमाग नहीं है, उनकी सोच करने का कोई उनमें ताकत नहीं है, हमें ताकतें बहुत हैं, लेकिन उन ताकतों को उनको एक्सप्रेस करना देना ताकि हमको कोई सुने और हमारी बात पे कोई गौर करे, ये बहुत ज़रूरी था। वो हमें प्लेटफॉर्म उसके लिए चाहिए, वो प्लेटफॉर्म लीला दे रही है, सचमुच लीला दे रही है। और उस प्लेटफॉर्म को हमको ग्रैब करके हमें सोचना चाहिए कि लीला के जैसे और भी कई लोग इस प्लेटफॉर्म को स्टार्ट कर सकते हैं और करना चाहिए। लीला अकेली तो काम नहीं कर सकती, लीला अकेली इतना बोझ को उठा नहीं सकती, 2000 लड़कियों को ट्रेन करेगी, 4000 को करेगी, 5000 को करेगी, लेकिन हमें तो 100% हमारी पॉपुलेशन 50% लड़कियाँ हैं, औरतें हैं, उनको हमें ट्रेन उन तक हमें एजुकेशन पहुँचाना है, उनको हमें किसी का स्तर पर पहुंचाना है, तो हम क्या करें, हमें सबको मिलके काम करने की जरूरत है। इस चीज के लिए हम सबको मिलके काम करना है और हम सब प्रॉमिस करनी चाहिए कि हम आज से सब मिलजुल के इस काम को करेंगे। और लड़कियों से जो लड़कियां आज यहाँ पे आई हैं, जो यहाँ पे लीला गर्ल्स हैं या पीस एम्बेसडर्स हैं, उनसे मैं यही विनती करूंगी कि आप प्लीज अपने एडमिशन में वापस जाके ये दिखाइए कि एजुकेशन ने आपके लिए क्या किया, उनके लिए आप चैलेंज नहीं बने,
अगर आप उनको बताएंगे कि आप डिफरेंट हैं, आपकी सोच अलग है, आप बहुत समझदार हैं, आप बहुत ताकतवर नहीं हैं, तो वो रिएक्ट करेंगे। लेकिन अगर उनको आप बताएंगे कि आपकी ताकत ये है कि आप अपने एटमोसफेयर को चेंज कर सकती हैं, उसको बेटर बना सकती हैं, उसको खुशहाल बना सकती हैं, तो ज़रूर वो आपके साथ चलेंगे। और ये काम आप लड़कियों को करना, ये आपकी जिम्मेवारी है, ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी, और जिसको आप ही निभा सकती हैं आप नहीं, क्योंकि आप उनके साथ उठती बैठती हैं, उस एटमोसफेयर में रहती हैं। उसको मत भूलिए, उसको भूलना नहीं है, उसको कैसे हम अच्छा बनाएं, खुशहाल बनाएं, उसको अपनी, ताकि आपकी सोच को, सोच का असर उधर पड़े, आपकी बात करने का असर पड़े, आपकी पर्सनैलिटी का असर उस एनवायरनमेंट पर पड़े। यह आपको करना है, और मुझे पूरी पूरी उम्मीद है और आशा है कि आप लीला मैम के और फिरोज डैडी के सपोर्ट से आगे बढ़ेंगी, और भी फिरोज और लीला को पैदा करना पड़ेगा सोसाइटी में, और भी करोड़ों को पैदा करना पड़ेगा, और उसका काम आगे आपका काम है, उस प्रोग्राम को, उस डेवलपमेंट को, उस जो यहाँ पे पाया है आपने, उसको आगे लेके चलें, और वो आप कर सकते हैं। धन्यवाद। I now request Leela Mom and Dad to please felicitate the chief guest with a token of our appreciation.